नए ब्लॉग में। अभी हम यहाँ पे लकड़ी खरीदने के लिए रुके थे। नमस्ते दोस्तों, आज है संडे जो हमारा छुट्टी का दिन है और हम सब जा रहे हैं एक धमाकेदार पिकनिक पर मंगलधरा वाटरफॉल। साथ में मजा करेंगे, खाना बनाएंगे और दोस्तों के साथ एक यादगार दिन मनाएंगे। सुबह सुबह हम सब मिलके पिकनिक की सारी तैयारियां कर रहे थे। डेगची, कढ़ाई, चम्मच, सब्जियां और जो भी मसाले सब पैक कर दिए गए। एकदम देसी अंदाज में कुकिंग करेंगे ये सोच के आए हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। हम सब पहले तेंदुली खुंडी पहुंचे। तेंदुली खुंडी में कुछ शॉपिंग की, जो भी सामान बाकी रह गया था, और हम सब की जर्नी शुरू हुई तेंदुली खुंडी से। वैसे बात तो सही है दोस्तों, असली मजा रास्तों का है दोस्तों के साथ। ये सड़कें, ये वादियाँ, ये जंगल बहुत ही खूबसूरत है। हम फाइनली पहुंच गए हैं दोस्तों मंगलधरा वाटरफॉल। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मंगलधरा वाटरफॉल का बोर्ड लगा है। हम पिछले बार जब यहाँ पे आए थे दोस्तों ये बोर्ड नहीं था यहाँ पे। अभी भी काम चालू है वैसे यहाँ पे। इतनी सुंदर जगह है कि लगता है नेचर के करीब आ गए हैं। हमने एक परफेक्ट स्पॉट ढूंढ लिया जहाँ पे हम खाना बनाएंगे, खाना खाएंगे, मस्ती करेंगे। अभी इसी जगह को साफ कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे हम सब बैठ चुके हैं दोस्तों, गप्पे मार रहे हैं और राम सर को भी वेट किए हैं क्योंकि वो समोसे लेने गए हैं। और हम सब यहाँ पे बहुत सारे बातें कर रहे हैं, मटर छिल रहे हैं, प्याज काट रहे हैं और झालू मुड़ी बनाने के लिए जो भी चाहिए होगा वो सब रेडी कर रहे हैं। पिकनिक की शुरुआत हुई एक मसालेदार स्नैक्स के साथ, झालू मुड़ी और समोसे। हमारा स्नैक्स बहुत बढ़िया था दोस्तों। अभी हम चूल्हा जलाएंगे और खाना बनाएंगे। हम आज मंगलधरा आए हैं, इधर एक छोटा पिकनिक के लिए आए हैं। उधर हमारा दोस्त लोग टेस्ट कर रहे हैं, उधर मतलब सब कुकिंग में बिजी हैं, इसलिए हम दोनों इधर आके थोड़ा पानी कलेक्ट करने के लिए आए थे। थोड़ा वीडियो बना लेते हैं सोचे और बना लिया। इधर हम देख सकते हैं, इधर पीछे आ गए हमारे खाना बनाना शुरू हो गया अभी। और हमारा साथ दोस्त तो नहीं, कितने सारे राक्षस आ चुके हैं इधर। और वो सब चिकन, मटन, फिश तीनों चीज हो रहा है। इधर हमारा जो स्पेशलिस्ट है चिकन पकौड़ा बना रहा है हिमांशु सर, वो चिकन पकौड़ा तल रहा है, देखिए आप देख सकते हैं इधर नीचे। और एक तो दोस्त मसाला पापड़। अभी दोस्तों हमारा पहले चिकन पकौड़ा हो रहा है। अभी हम जा रहे हैं दोस्तों झरना के पास में, यहाँ पे चिकन पकौड़ा खाएंगे मजेदार सॉस के साथ, और साथ में प्याज भी है। अभी दोस्तों हमारे राम सर बना रहे हैं आलू मटर का सब्जी। राम सर हैं दोस्तों वेज स्पेशलिस्ट, जो सारे वेज के आइटम है वो सब राम सर बनाएंगे। यहाँ पे बन रहा है दोस्तों वेज का सब्जी, जो कि वेज पुलाव में पकाएंगे। अभी मैं रायता बना रहा हूँ। इधर हम डाल चुके हैं प्याज और टमाटो। अभी हम सारे लोग फ्रिज के पास गए हैं दही लाने के लिए। उधर देखो मेरा दोस्त उधर है, वो मटन टेस्ट कर रहा है, बहुत अच्छा। यहाँ पे हमारे हिमांशु सर मटन बना रहे हैं, और मटन को थोड़ा क्रिस्पी बनाने के लिए बड़राम सर डाल रहे हैं थोड़ा ग्रीन चिली। हमारा खाना सब कुछ रेडी हो चुका है। अभी हम बैठने के लिए थोड़ा तैयारी कर रहे हैं। हम टोटल 12 लोग हैं, तो यहाँ पे सूटेबल नहीं हो रहा है बैठने के लिए। फाइनली झरना के पास आ गए हैं। यहाँ पे झरना के बगल में बैठ कर खाएंगे। यहाँ पे हमारे हिमांशु सर मदद कर रहे हैं सबके प्लेट में खाना देने के लिए। सब लोग बैठ चुके हैं दोस्तों एक एक जगह पे, पत्थर के ऊपर। साइड में झरना है, बहुत मजा आ रहा है दोस्तों यहाँ पे। अभी हमारा खाना खत्म हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे डेगची, कढ़ाई सब साफ कर रहे हैं। सबने मिलकर सारे बर्तन धो दिए। पिकनिक का असली मजा तब आता है जब सब मिलकर साथ में काम करते हैं। हम फाइनली बाहर आ चुके हैं दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे कितने सारे लोग यहाँ पे आए थे आज। हमारा पिकनिक खत्म हो चुका है, हम अभी घर निकल रहे हैं। फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ। इधर मंगलधरा में हम बहुत सारे एंजॉय किए, बहुत अच्छा खाना बना था। उधर खाना खा के अब हम निकल रहे हैं इधर से, और फिर मिलेंगे दूसरे लोकेशन में।
तो अब हम घर वापस जा रहे हैं, लेकिन ये पिकनिक हम सबके लिए एक यादगार बन गई। अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट में बताएं कि आप अपने कलीग्स के साथ ऐसे ट्रिप एंजॉय करते हैं या नहीं।